गाइस, वेलकम टू बिगनर्स लंच बॉक्स। आज आपके साथ ग्रीन टी की रेसिपी शेयर करूंगी। इंस्टेंट वेट लॉस के साथ साथ कोरोना का सीज़न है, सर्दी खांसी ज़ुकाम, इनसे आपको निजात मिलेगी, सुकून मिलेगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रेसिपी शुरू करते हैं। 1 कप मॉर्निंग शो का बड़ा वाला कप ले लीजिएगा, क्योंकि बाकी इंग्रेडिएंट्स मॉर्निंग शो के हिसाब से ही है। वैसे ये कहवा सुबह के वक्त ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। आपने पुदीना के पत्ते 5 से 7 ले लेने हैं और 1 अदद लीमू ले लें, जिसे 1 कप के हिसाब से आधा लीमू जाएगा। 2 सिनेमन के स्टिक से जो टोटे टोटे हो गए हैं, यानी दालचीनी के 2 नॉर्मल टुकड़े या हमारे 3 छोटे छोटे टुकड़े हैं, वो ले लें और इनको अच्छे से ढक के 5 मिनट तक। अदरक का ये 1 इंच का टुकड़ा है, साथ में जाएगा। वेट लॉस के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है और साथ में इस सीज़न में तो ख़ास करके जो गले में ख़राश होती है, कंजेशन होती है सीने में, आपको बहुत अफाका देगी। ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इसको आपने मीडियम आंच पे ढक के रख देना है। 5 से 7 मिनट में इसका रंग बिल्कुल हरे कलर का हो जाएगा। सारे के सारे मसाले अपनी तासीर छोड़ जाएंगे। बहुत ज़बरदस्त है, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। दूसरी तरफ किसी भी कंपनी का ग्रीन टी आप ले लें, कोई हम ब्रांडिंग नहीं कर रहे, कुछ नहीं। हमें टपाल मिला मेले की, रशीद भाई की दुकान से, हमने वही पकड़ लिया। वो आपने इसमें कप में डाल के पहले से जो है। अब इसके अलावा जो अब हम यूज़ करेंगे हनी, कोशिश कीजिए आपको अच्छी ब्रांड का मिल जाए या देसी मिल जाए तो बहुत ही ज़बरदस्त है। हमने लगनीस का लिया है। आप उसमें से 1 चम्मच जो है वो हनी डाल लें और इतने बड़े कप में आधा लीमू जाएगा। लेकिन ये कि आप देख लें, अगर आप वेट लॉस पे हैं और तो आप हनी की क्वांटिटी कुछ कम ज़्यादा कर सकते हैं, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है फिर मीठा तो मीठा ही है, लेकिन फिर भी फ़ायदेमंद ही है। और आप लीमू अगर बर्दाश्त कर सकते हैं, वेट लॉस के पॉइंट ऑफ व्यू से आप ज़्यादा डाल लें। अगर वैसे जो है कहवा, उसके लिए इसमें से बीज ज़रूर निकाल लीजिएगा, वरना करवाहट आ जाएगी आपके कहवे में। अब वैसे इस 1 कप जो आपको जन्नती कप नज़र आ रहा है, उसके लिए आधा लीमू जो है वो बहुत है, मोर देन एनफ है। तो अगर वेट लॉस के लिए चाह रहे हैं, लीमू की क्वांटिटी बढ़ा दें। 5 से 7 मिनट हो गए हैं और ये देखिए ज़बरदस्त कहवा तैयार है। इसको मैंने छन्ने में छान लेना है। इसके जितने मसाले हैं वो अपनी तासीर अपना जो है वो छोड़ चुके हैं। अब इसको हमने स्टेन कर लिया है अच्छे से। बाकी जो बच जाएगा छन्ने में, उसको हम डिस्कार्ड कर देंगे। बहुत ज़बरदस्त रेसिपी है, सुकून भी मिलेगा, वेट लॉस भी होगा। हफ्ते से 10 दिन के अंदर आपको वाज़े वज़न में फ़र्क महसूस होगा। अगर महसूस हो तो दुआओं में याद रखिएगा। इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मेरे चैनल को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और दुबले होने के से पहले सब्सक्राइब कर लीजिएगा मुझे। ठीक है, इंशाल्लाह फिर हाजिर होंगे नई रेसिपी के साथ। टिल देन टेक केयर, अल्लाह हाफ़िज़।